हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल MG ट्रिक क्लासेस। पिछले टॉपिक में हम लोगों ने रेस्पिरेटरी सिस्टम के बारे में पढ़ चुके थे। यह टॉपिक भी उसी से रिलेटेड है कि हम लोगों को हिचकी क्यों आती है। हमारे मुंह में एक ही मार्ग होता है जिसे फेरिंक्स कहते हैं। जिसे क्या कहते हैं? फेरिंक्स कहते हैं। जो फेरिंक्स होती है वह दो भागों में बटी होती है। पहला होता है एयर एरिया, दूसरा होता है फूड एरिया। जब हम लोग भोजन को ग्रहण करते हैं तो वह फूड एरिया द्वारा सीधा आमाशय में जाता है, और जब हम लोग एयर ग्रहण करते हैं तो वह एयर एरिया द्वारा सीधा फेफड़ों में जाता है, यानी कि लंग्स में जाता है। इसमें एक अवरोधक का कार्य करता है जिसे एपिग्लोटिस कहते हैं। जिसे क्या कहते हैं? एपिग्लोटिस कहते हैं। जब हम लोग भोजन को ग्रहण करते हैं तो यह एयर एरिया को क्या करता है? बंद कर लेता है, और जो भोजन होता है सीधा आमाशय में चला जाता है। और जब हम लोग एयर को ग्रहण करते हैं तो यह फूड एरिया को क्या करता है? बंद कर लेता है, और जो एयर होती है सीधी लंग्स में चली जाती है। अब क्वेश्चन यह उठता है कि जो एपिग्लोटिस होता है वो उसको नियंत्रित कौन करता है, यानी कि एपिग्लोटिस को पता कैसे चलता है कि हमें किस साइड घूमना है? तो उसको ब्रेन नियंत्रित करता है। तो उसको कौन नियंत्रित करता है? तो उसको ब्रेन नियंत्रित करता है। जब हम लोग भोजन ग्रहण कर रहे होते हैं तब जो ब्रेन होता है वो एपिग्लोटिस को सूचना देता है कि भोजन आ रहा है, जिससे जो एपिग्लोटिस होती है वो एयर एरिया को करती है, बंद कर लेती है। इसी प्रकार क्या होता है, जब हम भोजन ग्रहण कर रहे होते हैं, जब हम लोग क्या कर रहे होते हैं? भोजन ग्रहण कर रहे होते हैं और किसी के बारे में सोच या विचार रहे होते हैं, मतलब सोच रहे होते हैं या किसी को याद कर रहे होते हैं, जिससे हमारा जो ब्रेन है वो बिजी हो जाता है। हमारा जो ब्रेन होता है वो क्या हो जाता है? बिजी हो जाता है, जिससे हम एपिग्लोटिस को सूचना नहीं दे पाते हैं, जिससे एपिग्लोटिस किसी भी साइड घूम जाता है। जैसे कि हमने भोजन ग्रहण किया और उसने फूड एरिया को बंद कर लिया और वह एयर एरिया में चला गया, जिससे हम लोगों को क्या होता है? हिचकी आने लगती है। जिससे क्या होता है कि हम लोगों को हिचकी, भोजन एयर एरिया में चला जाने के कारण जो फेफड़े होते हैं वो बार बार झटके मारते हैं, जिससे हमारा जो भोजन होता है वो निकल जाए। और यह झटके तब तक मारते रहते हैं जब तक भोजन पूरा ना निकल जाए। जैसे कि वो झटके मार रहे हैं तो हमारा जो भोजन है यहाँ से निकलता हुआ यहाँ आ जाएगा, और जब हम लोग पानी पी लेंगे तो यह भोजन सीधा आमाशय में चला जाएगा। और हमारे यहाँ सभी लोग क्या बोलते हैं कि इसका मतलब अपोजिट बोलते हैं कि हमें कोई याद कर रहा होता। नहीं, ऐसा नहीं होता है। हम किसी को याद कर रहे होते हैं तभी हम लोगों को क्या होता है? हिचकी आती है।